अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू विनस का किचन। मेरे किचन में आज बन रहे हैं कस्टर्ड डोनट्स। डोनट्स बनाने के लिए जिन चीज़ों की ज़रूरत है, आधा किलो मैदा, एक पैकेट ईस्ट, 2 अंडे, 50 ग्राम मक्खन, एक प्याली चीनी, एक प्याली दूध। हेल्प करने के लिए आज मेरे किचन में मेरी बेटी आई। सबसे पहले दो अंडे, पचास ग्राम बटर, एक प्याली चीनी, एक प्याली दूध, इसमें मिक्स हो गई। अब मैदे में ईस्ट डाल जरा मिक्स करेंगे। मैदे में डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके। अच्छी तरह हाथ से गूंद के इसकी डो बना लेंगे। डो हमारी तैयार हो चुकी है। अभी इसको 10-15 मिनट के लिए किसी गर्म जगह पे राइस होने के लिए रख लें। लीजिए हमारी डो तैयार होगी, डबल हो गई है। अब हम इसके डोनट्स बनाएंगे। डो को हम लोग बाहर निकाल रहे हैं। अच्छी तरह उसको मिक्स कर रहे हैं।
अभी हमने बेल दिया, अभी इसकी कटिंग करेंगे। डोनर हमारे कटिंग हो गई है, अब इनको थोड़ी देर के लिए रेस्ट देते हैं। डोनट्स के लिए अब हम कस्टर्ड तैयार करते हैं। कस्टर्ड बनाने के लिए हम लोग 2 कप दूध लिया, 1 प्याली चीनी डाल रहे हैं। में हमने कस्टर्ड डाला है। लीजिए, कस्टर्ड हमारा गाढ़ा होना शुरू हो गया। कस्टर्ड ठंडे होने के बाद थोड़ी देर के बाद इसमें 3 चम्मच क्रीम डालेंगे। डोनट्स हमारे राइस हो गई हैं, अभी हम उनको फ्राई करेंगे। अच्छे ब्राउन हो गया। डोनट्स हमारे अब तैयार हो गए। अभी कस्टर्ड की फिलिंग करेंगे। अभी चम्मच लेंगे एक और अंदर से थोड़ा सा होल करेंगे। अब इसके अंदर कस्टर्ड फिलिंग करेंगे।
पार्टी के लिए भी छोटे डोनट्स बना सकते हैं ताकि बच्चे आराम से पकड़ के खा सकते हैं। कैरमल बनाने के लिए आधी प्याली चीनी और थोड़ा सा पानी। अब हमारा कैरमल तैयार होने वाला है। लीजिए कैरमल तैयार हो गया। अब डोनट्स की कैरमल कोटिंग करेंगे।